नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर ब्रिज बिहारी सिंह गाजीपुर उत्तर प्रदेश से। मैं आप लोगों को कुछ घरेलू टिप्स बताने जा रहा हूं, जिसके माध्यम से आप लोगों की सर्दी खांसी जुकाम अगर हुआ है तो उसको आसानी से आप घर बैठे ठीक कर सकते हैं। जाड़ों का मौसम आ रहा है और इसमें खांसी बहुत ज़्यादा होती है और किसी को सर्दी जुकाम हो जाए तो खांसी बहुत ज़्यादा होती है और खांसी जल्दी पीछा नहीं छोड़ती। तो मैं आपको 110% गारंटी दे रहा हूँ कि अगर आपको खांसी हो गई है, ठीक नहीं हो रही है, दवा खा खा कर परेशान हो गए हैं, तो कोई बात नहीं, मेरे इस वीडियो को देखिए और वीडियो के अंत तक आपको वो उपाय पता चल जाएगा कि नहीं, आपकी खांसी कैसे ठीक हो सकती है, बहुत जल्द आराम हो सकती है। सबसे पहली बात कि मैं आप लोग बता देता हूँ कि मैं एक डॉक्टर हूँ और मैं प्रैक्टिस करता हूँ पिछले 10 साल से, और मैं उसी अनुभव के आधार पर मैं आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक और एलोपैथिक तीनों विधियों से मैं इलाज करता हूँ। और आज मैं कुछ आप लोगों को आयुर्वेदिक विधि से खांसी को ठीक करने का उपाय बताने जा रहा हूँ। जैसे आप मान लो कि खांसी हो रही है बहुत ज़बरदस्त, कफ वाली हो या सूखी खांसी हो, चाहे जैसी भी खांसी हो, बस वो टीबी वाली खांसी नहीं होना चाहिए या दमे वाली खांसी नहीं होनी चाहिए। वो खांसी साधारण सर्दी जुकाम बुखार नहीं होनी चाहिए, तभी ये नुस्खा उसमें काम करेगा। दरअसल बात ऐसी है कि अगर मान लीजिए कि हम लोग खांसी हो गई है लेकिन खांसी नहीं आराम हो रही है, तो सबसे पहले अगर आप ग्रामीण इलाके में हैं तो ये बहुत आसानी से हर घर में मिल जाती है। कच्ची हल्दी जो किसान अपने खेतों में बुआई करता है, जब कच्ची हल्दी तैयार हो जाती है उसको खुदाई करके लाता है घर पर, तो वो कच्ची हल्दी बाज़ार से लाइए या कहीं से भी लाइए, उसको थोड़ा सा 10 ग्राम 20 ग्राम 30 ग्राम जैसा में मिल जाता है, उसको लाइए, उसको पीसने के बाद उसको सूती कपड़े में छान लेना है। छानने के बाद उसको आधा चम्मच क्या करना है, अपने घाटी के अंदर यहाँ डाल लेना है, यानी के अंदर पूरा अंदर ऐसे आधा चम्मच डाल लेना है, उसको पी जाना है। और पीने के आधा घंटा पहले और आधा घंटा बाद कुछ भी खाना पीना नहीं है। आधा घंटा बाद खा पी सकते हैं, उससे क्या होगा कि आपको बहुत आराम मिल जाएगा, लेकिन आधा घंटा पहले कुछ भी खाना पीना नहीं रहेगा। अगर ऐसा उपाय आप प्रतिदिन 3 दिन या 4 दिन कर लेते हैं तो ये खांसी आपकी ठीक हो जाएगी, कितना भी भयंकर खांसी हो रही है। और इसके बाद एक और उपाय है, बाज़ार से, पतंजलि स्टोर से या बैद्यनाथ का या किसी भी कंपनी का अगर अणु आयल मिल जाता है, उसको लाकर सुबह शाम अपने नाक में नाक के दोनों छिद्रों में एक एक बूंद डालना है और उसको ऐसे खींच लेना है बढ़िया से कि ताकि अंदर चली जाए। थोड़ा सा गला ख़राब होगा लेकिन उससे भी बहुत जल्दी राहत मिल जाएगी। और लगातार डालते रहें। और क्या करें, तुलसी ड्रॉप किसी भी कंपनी का मिल जाता है, जो अच्छी कंपनी हो, तुलसी ड्रॉप आप सुबह शाम गर्म पानी के साथ लें, खांसी बहुत आराम जल्दी मिलती है। ये 3 उपाय अगर करते हैं तो आपको आपकी खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाएगी, ये मेरा वादा है। आप लोग मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को मोटिवेट करें। आप लोग लाइक सब्सक्राइब करेंगे तो मेरा चैनल मोटिवेट होगा और मैं आगे बढ़ूँगा। जय श्री राम।